Good morning, all of you. In last class, we have seen the disk scheduling algorithms, और उसके अलावा we have done some numericals based on disk scheduling algorithms. ठीक है. Next, what we have to look today, we will see a comparison between all these six disk scheduling algorithm which are in your syllabus based on few parameters. ठीक है. तो स्टार्ट करते हैं. आई एम गिविंग वन क्वेश्चन, सॉल्व दिस क्वेश्चन यूजिंग ऑल द सिक्स डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स. ओके, सो हियर इज योर क्वेश्चन. क्वेश्चन इज अ डिस्क विथ 1000 सिलेंडर्स numbers 02999. ठीक है. एज्यूम द लास्ट रिक्वेस्ट सर्विस्ड वॉज एट ट्रैक 756 and the head is moving towards track 0. The queue in FIFO order contains a following request. Requests are 811, 348, 153, 968, 407, and 500. This is the problem. Based on this, we will solve this question using all the six disk scheduling algorithms and do the comparative analysis. Okay. So suppose I am here mentioning comparative study. In comparative study, we are having six algorithms. First algorithm is FIFO. Next algorithm is SSTF. Next algorithm is SCAN. Then C scan, after C scan look, and last is C look. So these are your, okay, it's better I will plot it in some other application. Okay, first solve this question using FIFO, sorry, using FCF, your FIFO disk scheduling algorithm. Solve this question using FIFO disk scheduling algorithm. Based on this, we will do comparative analysis. Will be like this.
First is your disk. First column is disk scheduling algorithm. In this, first is your FIFO, then SSTF, then scan, C scan, look, and C look. Okay, so first we will find the number of total requests. How many requests are there in the question? How many requests are there? It's 968. The request is 968, and FIFO or FCFS. In some book it is given FIFO, and some book it is saying that FCFS. Basically, the working mechanism is same. Whichever request come first, that will be serviced first. तो यहाँ पर टोटल नंबर ऑफ हमारी रिक्वेस्ट कितनी है? टोटल 6 रिक्वेस्ट इन ऑल द केसेस. तो हमने यहाँ पर फिल किया, टोटल नंबर ऑफ रिक्वेस्ट इज 6 इन ऑल द केसेस. ठीक है, नेक्स्ट वी हैव टू फाइंड द टोटल डिस्क आर्म मूवमेंट. ओके, how much time the disk, the movement of disk arm, total disk arm movement. So first case mein total disk arm movement kitna hoga? I am not solving complete question, just ek question solve kar raha hu, uske basis pe baki sare answers aap batayega. First kya karna hai? You have to use सिमिलर अप्रोच. एक स्ट्रेट लाइन प्लॉट किया, सारी वैल्यूज फिल करी. मिनिमम नंबर है 0 एंड मैक्सिमम नंबर इज 999. असेंडिंग ऑर्डर में सारी रिक्वेस्ट को अरेंज किया. फर्स्ट इज 153, सेकेंड इज योर 348, नेक्स्ट इज 407, then 500, then it's 811 and 968. Total 6 request हो गए. Starting में आपको दिया हुआ है जो disk arm है, that is at 756. Servicing the request at 756 somewhere here. तो present position disk arm की यहाँ पर है. अब FIFO order में हमें इसको service provide करना है. सबसे पहले request आई हमारी 811. सबसे पहले request serve हुई 811. Next 348. Next request है 811 से move करके गए 348. Next 153, next 968, next आपका है 407 and last is 500. This तो इस केस में we can clearly calculate the total disk arm movement. Total disk arm movement कितना हुआ इस केस में?
फर्स्ट हम यहां से मूव करके गए 756 से। माय स्क्रीन इज विजिबल, व्हाइट बोर्ड आपको विजिबल है? ओके, 811 माइनस 756, तो यहां पर आपका दिस इज 55। ठीक है, नेक्स्ट 811 माइनस 153, दिस इज 658। नेक्स्ट 968 माइनस 153, दिस इज 815। नेक्स्ट 968 माइनस 407, दिस इज 561। एंड लास्ट 500 माइनस 407, सो दिस इज 93। दिस इज टोटल इज इक्वल टू 55 प्लस 658 प्लस 561 प्लस 93 प्लस 815, सॉरी 55 प्लस 658 प्लस 815 प्लस 561 प्लस 93। यस, करेक्ट आंसर इज 2182। तो यहां पर टोटल डिस्क आर्म मूवमेंट कितना हुआ? टोटल मूवमेंट इज 2182। ठीक है, नेक्स्ट अपने टेबल में चलते हैं। जो टेबल प्लॉट कर रहे थे, यहां पर डिस्क आर्म मूवमेंट प्लॉट किया 2182। ठीक, नेक्स्ट नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंज, डायरेक्शन हेड आर्म का कितनी बार चेंज हुआ? इस केस में डायरेक्शन कहां कहां पर चेंज हो रहा है हमारा? दिस इज हमारा 756 पे था रिक्वेस्ट एंड हेड वॉज मूविंग टूवर्ड्स जीरो। क्वेश्चन में आपको दिया हुआ था कि जो हेड है दैट इज मूविंग टूवर्ड्स जीरो, तो जीरो की तरफ जा रहा था और यहां पर हमने 756 से इसका डायरेक्शन चेंज कर दिया, तो एक डायरेक्शन चेंज हुआ यहां पर। ठीक है, नेक्स्ट ये डायरेक्शन चेंज हुआ, सेकेंड दिस इज थर्ड डायरेक्शन चेंज, दिस इज फोर्थ डायरेक्शन चेंज एंड दिस इज फिफ्थ डायरेक्शन चेंज। सो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंजेस 5। सो इस केस में डायरेक्शन कितनी बार चेंज हुआ हमारा? 5 टाइम्स। ये समझ में आया? ये अभी तक आप न्यूमेरिकल में कैलकुलेट कर रहे थे। ठीक है, तो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंज निकाल लिया। नेक्स्ट अब जरा इसका कैलकुलेट कीजिए, एसएसटीएफ में कितना डिस्क आर्म मूवमेंट आएगा? हाउ मच डिस्क आर्म मूवमेंट इन केस ऑफ एसएसटीएफ? हाउ मच डिस्क आर्म मूवमेंट इन केस ऑफ एसएसटीएफ?
सॉल्व करिए, आंसर यहां पर मार्क करिए। व्हाट इज द डिस्क आर मूवमेंट इन केस ऑफ एसएसटीएफ? वन जीरो टू सेवन इज रॉन्ग आंसर। सिर्फ 10 ही लोगों ने अभी तक सॉल्व किया है। एसएसटीएफ में क्या होता है, जहां पर हमारा डिस्क आर्म है, जैसे इस केस में डिस्क आर्म इज एट 756, तो 756 के जो भी नियर बाय नेक्स्ट रिक्वेस्ट होगी पहले उसको सर्विस प्रोवाइड करनी है। मतलब करंट डिस्क आर्म पोजीशन से जो भी आपकी नेक्स्ट नियरेस्ट रिक्वेस्ट होगी, डायरेक्शन से कोई मतलब नहीं, चाहे वो लेफ्ट डायरेक्शन में हो या राइट डायरेक्शन में, जिस भी तरफ उससे कोई मतलब नहीं है, आपको उस रिक्वेस्ट को पहले सर्विस प्रोवाइड करनी है। चलिए, स्टिल मैं रिजल्ट शेयर कर रहा हूं, अभी भी कुछ लोग कह रहे हैं कि आंसर कुछ और आ रहा है, इसमें ऑप्शन नहीं है शायद। 1027। ओके, लेट मी सॉल्व दिस, मैं इसको सॉल्व कर रहा हूं पहले। In this case, if I am using this shortest seek time first, तो current position हमारी है 756। अब हम left में भी जा सकते हैं और right में भी जा सकते हैं। If I am going towards right, मतलब 811 को अगर हम service provide करते हैं, तो हमें कितना move करना पड़ेगा? 55। ठीक है? और अगर हम 500 को service provide करते हैं, तो हमें move करना पड़ेगा 256। तो ऑफ कोर्स वी विल गो विद द 811। 811 को रिक्वेस्ट सर्विस प्रोवाइड करी। नेक्स्ट, अब 811 के बाद अगर हम 968 को सर्विस देते हैं, तो हमारा रिक्वेस्ट होगा 157 मूवमेंट होगा। अगर यहां पर जाते हैं तो हमें 157 मूव करना पड़ेगा, और अगर हम 500 को सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो मूव करना पड़ेगा 311। तो नेक्स्ट रिक्वेस्ट होगी हमारी 968। ठीक है, नेक्स्ट, अब इस डायरेक्शन की सारी रिक्वेस्ट सर्विस हो गई, तो ऑफ कोर्स एक ही डायरेक्शन बचा, 500, 407, 348 एंड 153। तो ये आपका हो गया 968 माइनस 576, 212, दिस इज 212, एंड लास्ट 968 माइनस 153, 815।
815 plus 212, 1027. So in this case, answer is 1027. Okay, this answer was not in option. ये option में answer नहीं था. Correct answer was 1027. ठीक है. और आप लोगों ने मार्क क्या किया है, दिस 1023. करेक्ट आंसर इज 1027. क्लियर है ये? कोई डाउट इसमें? सॉल्यूशन इज दिस 756 से मूव करके गए 986 तक, उसके बाद 150. यहाँ पर डिस्क आर्म कितनी बार इसका डायरेक्शन चेंज हुआ, हाउ मेनी टाइम्स डायरेक्शन हैज बीन चेंज्ड. जीरो की तरफ मूव कर रहा था, पहला डायरेक्शन यहाँ पर चेंज हुआ, दूसरा डायरेक्शन यहाँ पर चेंज हुआ, तो टोटल नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंजेस 2. ठीक है, करेक्ट. सो इसको टेबल में फिल करते हैं. आंसर इज 1027 एंड नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंजेस 2. क्लियर है यहां तक? ओके लिसन, मैं आई एम गिविंग यू राइट्स टू अनम्यूट योरसेल्फ. मैं आपको अनम्यूट करने का आपको परमिशन दे रहा हूं. अगर कोई क्वेश्चन है तब अपने आप को अनम्यूट कीजिएगा, अदरवाइज म्यूट रखिएगा. ओके, नेक्स्ट वी हैव टू सॉल्व दिस यूजिंग स्कैन एल्गोरिथम. स्कैन एल्गोरिथम से इसको सॉल्व करिए. Using a scan algorithm. स्कैन एल्गोरिथम में क्या होता है आपका, कैसे मूवमेंट होगा? स्कैन एल्गोरिथम में जिस डायरेक्शन में आपका हेड मूव कर रहा है, उस डायरेक्शन में सारी रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करते हुए मूव करना है. ठीक है, जब उस डायरेक्शन की सारी रिक्वेस्ट फुलफिल हो जाएंगी तो एंड ऑफ डिस्क तक जाना है, जीरो तक, और उसके बाद रिवर्स होना है, और अब जो भी रिमेनिंग रिक्वेस्ट है दूसरे डायरेक्शन में, उन सारी रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करना है. इसमें सभी का आंसर एक ही आ रहा है. Good. 15 more seconds. अभी भी सब लोग सॉल्व नहीं कर रहे हैं क्वेश्चन. चलिए, दीज आर द रिजल्ट्स.
90% लोगों ने कहा है कि आंसर इज 1724। इस केस में आंसर सही है, 1724 इज द करेक्ट आंसर। कैसे आएगा ये, इसको देख लेते हैं एक बार। इन दिस केस हेड का डायरेक्शन क्या है, मूविंग टूवर्ड्स जीरो, तो जीरो की तरफ जा रहा है, तो हमें 756 से जीरो की तरफ सारी रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करते हुए मूव करना है, ठीक है। 348 देन 153 एंड देन जीरो, जब एंड पे पहुंच गए तब डिस्काम का मूवमेंट रिवर्स होगा और अपोजिट डायरेक्शन की सारी रिक्वेस्ट को सर्विस देंगे। दिस सो इस केस में आपका जो आंसर आएगा दैट इज 968 प्लस 756, 1724। सो द करेक्ट आंसर इज 1724। कैसे, जीरो तक गया तो यहां पर 756 से गया था, तो इसका मूवमेंट कितना हो गया 756, और ये जीरो से आया 968, तो इसका टोटल मूवमेंट हो गया 968। ऐड कर दीजिए, डिस्क आर्म का मूवमेंट डायरेक्शन कितनी बार चेंज हुआ, जीरो की तरफ तो मूव कर ही रहा था, बस एक बार। डिस्क आर्म का डायरेक्शन कितनी बार चेंज हुआ, सिर्फ वन टाइम। सो इन दिस केस टोटल मूवमेंट इज 1724। इसको टेबल में फिल करते हैं, टोटल मूवमेंट इज 1724 एंड नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंजेस 1। ये क्लियर है, स्कैन एल्गोरिथम, स्कैन एल्गोरिथम कहता है जिस डायरेक्शन में हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में सारी रिक्वेस्ट को सर्विस करते हुए मूव कीजिए। नेक्स्ट ऑन रीचिंग द एंड ऑफ द डिस्क, डिस्क के एंड पे पहुंचने के बाद डिस्क आर्म के मूव डायरेक्शन को रिवर्स कीजिए और जो दूसरे डायरेक्शन में जितनी भी रिक्वेस्ट है उन सबको सर्विस प्रोवाइड कीजिए। सो नेक्स्ट नेक्स्ट एल्गोरिथम इज योर स्कैन, हो गया सी स्कैन। नेक्स्ट एल्गोरिथम इज सी स्कैन, सी स्कैन से सॉल्व कीजिए सेम क्वेश्चन, सेम क्वेश्चन यूजिंग सी स्कैन। Using C scan. Options are okay. चलिए इसका आपको पोल दे रहा हूं, आंसर करिए इस पे। यूजिंग सी स्कैन, सर इसमें 1881 ऑप्शन ही नहीं है सर, आंसर वही होना चाहिए। क्या है ऑप्शन आंसर, 1881 1881 सी स्कैन से? हाँ सर। यस सर। सर वो ऑप्शन ही नहीं है, बस चेक कर लीजिए सर। यस सर।
एक सेकंड एक सेकंड, स्कैन सी स्कैन, जो आंसर इसमें दिया हुआ है वो है 1914। सॉल्व करना पड़ेगा इसको मुझे। सर 1943 आ रहा है आंसर में, 1914 दिया हुआ है। 1943 यस सर, 1943 आ रहा है। 1943 आ रहा है सर। 1943 सर, आप ही चेक कर लीजिए सर एक बार। सर आप कर लीजिए सर एक बार। सर 1943 आ रहा है। ठीक है ठीक है, मैं सॉल्व कर रहा हूँ एक सेकंड। यूजिंग सी स्कैन, सी स्कैन क्या कहता है, जिस डायरेक्शन में आपका हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में आपको मूव करना है। ठीक है, जीरो तक, जब आप जीरो तक पहुंच जाएंगे उसके बाद डिस्क आर्म का मूवमेंट को रिवर्स करना है। मतलब यहां पर इस केस में 756 से हमारा डिस्क आर्म मूव कर रहा था जीरो की तरफ, तो हम मूव करते करते सारी रिक्वेस्ट को सर्व करते हुए गए जीरो तक। जीरो के बाद ऑन रीचिंग द एंड ऑफ डिस्क, अब हमें दूसरे एंड पे जाना है, मूव करना है दूसरे एंड पे, मतलब जीरो से 999। नेक्स्ट, इसके बाद अब जो भी रिमेनिंग रिक्वेस्ट बची उन रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करना है, मतलब 968 और 811। सो इस केस में हमारा मूवमेंट कितना हुआ, यहां पर हुआ 756, ये मूवमेंट हुआ 999, और ये आपका मूवमेंट होगा लास्ट 999 माइनस 788 243, 811 ना, सॉरी गलत कर गया मैं कैलकुलेशन, 999 माइनस 811 188। दिस इज 188, इन सबको ऐड किया, 188 प्लस 999 प्लस 756, 1943। यस, करेक्ट आंसर इज 1943। ये आंसर गलत दिया हुआ है इसमें बुक में। सो इसको टेबल में फिल करते हैं, 1943। डिस्क आर्म का मूवमेंट कितनी बार चेंज हो रहा है इस केस में, वन यहां पर एक बार चेंज हुआ और एक बार यहां चेंज हुआ, टोटल टू टाइम्स। सो टोटल डिस्क आर्म मूवमेंट जो चेंज हो रहा है वो है आपका टू टाइम्स। सिमिलरली लुक के लिए सॉल्व कीजिए इसको, सॉल्व दिस यूजिंग लुक। लुक क्या कहता है आपका, जिस डायरेक्शन में हमारी रिक्वेस्ट है, सॉरी जिस डायरेक्शन में हमारा हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में हमें रिक्वेस्ट को सर्व करना है, अनटिल एंड अनलेस उस डायरेक्शन की हम लास्ट रिक्वेस्ट तक पहुंचते हैं। जब उस डायरेक्शन की लास्ट रिक्वेस्ट तक पहुंच गए उसके बाद डायरेक्शन रिवर्स किया और बाकी सारी रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड किया। तो मतलब यहां पर 756 से हम मूव करते हुए गए 500, देन 407, 348 और 153। बस अब 153 इस डायरेक्शन की लास्ट रिक्वेस्ट थी, इसके बाद अब डायरेक्शन चेंज करना है और दूसरे डायरेक्शन में जितनी रिक्वेस्ट है उनको सर्विस प्रोवाइड करना है। तो 811 और 968, ठीक है, डायरेक्शन चेंज किया और बाकी बची हुई रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड किया। सो इस केस में हमारा कितना मूवमेंट आया, 756 माइनस
153 ये आपका हो गया 1 double 4 600 968 minus 153 ये हुआ 815 तो 815 plus 603 1418 so इस केस में जो करेक्ट आंसर है टोटल मूवमेंट ये मैं बता रहा हूं लुक का इन केस ऑफ लुक इज 1418 लुक के केस में टोटल मूवमेंट 1418 डेस्क आर्म का डायरेक्शन कितनी बार चेंज हुआ ओनली वन सिर्फ यहीं पर चेंज हुआ 153 के बाद सिर्फ एक ही बार डेस्क आर्म का डायरेक्शन चेंज हो रहा है तो वन इसको टेबल में फिल करते हैं यहां पर आपका आंसर आया 1418 करेक्ट आंसर इज 1418 नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंजेस वन क्लियर है ये लुक वाला नेक्स्ट लास्ट आपका सी लुक से सॉल्व करिए सॉल्व दिस यूजिंग सी लुक सी लुक क्या कहता है जिस डायरेक्शन में आपका हेड मूव कर रहा था उस डायरेक्शन में सारी रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करते हुए जाइए जब उस डायरेक्शन की लास्ट रिक्वेस्ट तक पहुंच गए तब दूसरे डायरेक्शन की जो लास्ट रिक्वेस्ट है वहां पर मूव करना है और उसके बाद फिर डायरेक्शन चेंज करके सारी रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करना है तो मतलब इस केस में हमारा जो मूवमेंट होगा 756 से पहले 500 देन 407 देन 348 then 153 अब 153 के बाद डायरेक्शन चेंज करना है अब रिक्वेस्ट सर्व नहीं करना है जिस डायरेक्ट जो अपोजिट डायरेक्शन में सर 1575 तो 968 तक यहां पर गए देन 811 तक ठीक है तो यहां पर अब टोटल डिस्क आर्म का मूवमेंट कैलकुलेट कर लेते हैं 756 माइनस 153 ये हमारा हो गया यहां पर 603 ठीक है नेक्स्ट जो आपका था 968 माइनस 153 ये आपका हो गया 815 लास्ट 968 माइनस 811 ये आपका हो गया 157 तो टोटल डिस्क आर्म का मूवमेंट कितना हुआ इस केस में 603 प्लस 815 प्लस 157 ठीक है 1575 तो मूवमेंट 1575 इन केस ऑफ सी लुक डेस्क आर्म का मूवमेंट कितनी बार चेंज हुआ हमारा इस डायरेक्शन में मूव कर रहा था फर्स्ट टाइम यहां पर चेंज हुआ और दूसरे टाइम यहां पर चेंज हुआ सिर्फ दो बार डेस्क आर्म का मूवमेंट चेंज हुआ सिर्फ टू टाइम्स So, इस केस में हमारा आंसर हुआ 1575 दिस मूवमेंट इज सॉरी डायरेक्शन चेंजेस टू ठीक है सुहानी सिंह 96
मेंशन नहीं किया था, क्वेश्चन में 968 था, जो क्वेश्चन मैंने टाइप किया है 968 था, बाई मिस्टेक मैंने बोला 968 था और टाइप 96 किया था, तो उसको बाद में मैंने करेक्ट किया था। यहां तक क्लियर है? कोई कंफ्यूजन? अच्छा, अब इस केस में बिल्कुल क्लियरली हमें विजिबल है कि सबसे इफिशियंट एल्गोरिथम कौन सी है, SSTF। इस पर्टिकुलर केस में सबसे कम डिस्क आर्म का मूवमेंट किस में हुआ, SSTF में, बाकी के कंपैरिजन। ठीक है, सो नेक्स्ट, अब यहां पर कुछ पॉइंट्स लिखते हैं। पहला पॉइंट फीफो के करस्पॉन्डिंग, फीफो एल्गोरिथम में, फीफो एल्गोरिथम में यहां पर हमें जितनी भी रिक्वेस्ट हैं उन सबको फेयर ट्रीटमेंट मिलता है बेस्ड ऑन देयर अराइवल टाइम। जितनी भी रिक्वेस्ट हमारे सिस्टम में आई हम उसी ऑर्डर में उनको प्रोसेस कर रहे हैं, तो एवरी रिक्वेस्ट गेट फेयर चांस। ठीक है, सारे रिक्वेस्ट को फेयर चांस मिल रहा था इन केस ऑफ फीफो एल्गोरिथम। दूसरा, यहां पर इस केस में आपका कोई भी रिक्वेस्ट इनडेफिनेटली वेट नहीं करेगी, मतलब जो स्टार्वेशन वाली सिचुएशन थी वो फीफो में नहीं आ सकती। सो इन दिस केस फीफो नेवर lead to starvation। चलिए, अच्छा अभी सॉरी अभी यहां टेबल्स में और भी हमें चीजें कैलकुलेट करनी थी, एक सेकेंड। Next, what we have to calculate is average average disc arm movement। ठीक है, average disc arm movement कैसे निकलेगा? MS Word की स्क्रीन आप लोगों को विजिबल है? If yes, raise your hands। Okay, तो एवरेज डिस्क आर्म हमें निकालना है, डिस्क आर्म मूवमेंट। तो यहां पर टोटल डिस्क आर्म का मूवमेंट कितना था, 2182 डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ रिक्वेस्ट मींस 6, इसको डिवाइड किया कितना आया ये आपका, दिस इज 2182 डिवाइड बाय 6 इज 363। मतलब ऑन एन एवरेज हमें एक रिक्वेस्ट को सर्व करने के लिए 363.66 मूवमेंट ट्रेवल करना पड़ रहा है। नेक्स्ट, इस केस में 1027 के केस में द टोटल एवरेज इज 1027 डिवाइड बाय 6 171.16। सिमिलरली 1724 डिवाइड बाय 6
1724 divided by 6, this is 287.33. Next, 1943 divided by 6. 1943 divided by 6. This is 323.83. Next, 1418 divided by 6. This will be equal to 1418 divided by 6 is 236.33. 236.33. Last, 1575 divided by 6. This is equal to 262.50. ठीक है, so total average हमारा कितना आ रहा है, minimum इसी में जो हमारा SSTF था, और maximum किस में है हमारा, इस केस में FIFO में, FIFO या FCFS जिसको कह रहे हैं, ठीक है, this is maximum. And this is minimum. ये क्लियर है? एवरेज निकाला कैसे? सिंपल सा डिवाइड किया बस. कोई क्वेश्चन है यहां तक तो पूछिए. कॉस्ट की सर बस एक सर डाउट था सर, जैसे सर जैसे एफएस में सर हम लोग सर मतलब जो सबसे पहले सर आ रहा है सर उसको हम लोग प्रायोरिटी दे रहे हैं सर, तो इसमें हेड के मूवमेंट का मतलब नहीं है सर, जैसे हेड इज मूविंग टुवर्ड्स जीरो सर, तो मतलब 750x सर 811 तक नहीं सर हो गया, आगे समझ में आगे आगे FCFS में और SSTF में इन दोनों एल्गोरिथम्स में हमें डिस्क आर्म के मूवमेंट से कोई मतलब नहीं है. हमें डिस्क आर्म के मूवमेंट से मतलब होता है स्कैन, सी स्कैन, लुक और सी लुक में, बस इन चार एल्गोरिथम में डिस्क आर्म के मूवमेंट से मतलब है. आपसे जब भी सेमेस्टर एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा या कहीं भी कम्पिटिटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाएगा डिस्क शेड्यूलिंग पे, तो अगर बाकी की लास्ट की चार एल्गोरिथम्स पे क्वेश्चन है तो उसमें आपको डायरेक्शन गिवन होगा, डायरेक्टली भी गिवन हो सकता है या इनडायरेक्टली भी. डायरेक्टली कैसे, कि हेड इज करेंटली सर्विंग द रिक्वेस्ट एज 756 एंड मूविंग टूवर्ड्स जीरो. यहाँ पर आपको डायरेक्ट दिया हुआ है कि हेड का जो मूवमेंट है वो डायरेक्टली टूवर्ड्स जीरो है, हमें पता चल गया कि लेफ्ट हैंड साइड मूव कर रहा है. इनडायरेक्ट वे में कैसे देता है कि प्रेजेंटली एट 756, लास्ट रिक्वेस्ट सर वाज एट 811, तो लास्ट रिक्वेस्ट 811 पे थी, प्रेजेंट है 756 पे, नंबर कम हो रहा है मतलब जीरो की तरफ मूव कर रहा है. तो ये आपको दूसरा तरीका है जिसमें आपको डिस्क का, डिस्क आर्म मूवमेंट का डायरेक्शन दिया हुआ है. ठीक है, और कोई क्वेरी यहां तक? सर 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 एक और क्वेश्चन सर, सर जैसे सर मतलब 756 से सर हम लोग 811 तक गए सर, जैसे हेड इज मूविंग टुवर्ड्स जीरो सर, इसलिए सर मतलब हम लोग वहां पे किस एल्गोरिथम पे बात कर रहे हो बेटा? FCFS में ही, FCFS में ही सर. हां बताएं सर, तो सर वहां पे सर जो हेड सर मूविंग टुवर्ड्स जीरो सर, तो फिर वहां पे भी सर मूव देंगे ना सर, कि 756 से सर 811 सर, फिर उसकी भी हम लोग काउंटिंग की है. अपना सॉल्यूशन ओपन कर लूं. जो हमारा डायरेक्शन था 756 था, 756 के बाद सबसे पहला दिया हुआ था 811 पे, तो हम 811 पे मूव करके गए थे ना बस, उसके बाद 348 था तो हम लोग ने सर वहां 348 पे गए.
यस सर। क्वेश्चन क्या है फिर? कोई क्वेश्चन? चलिए नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। तो हमने ये मूवमेंट निकाल लिया, एवरेज निकाल लिया। तो इस केस में हमारा नेवर लीड टू स्टार्वेशन। ओके स्क्रीन यहाँ पर आपको स्क्रीन शेयर हो गई, ठीक है। नेक्स्ट अब हम आते हैं एसएसटीएफ पे। एसएसटीएफ आपका क्या कहता है? फर्स्ट दिस इज बेस्ट एल्गोरिथम। बेस्ट इफ All requests are belonging to a limited domain range। अगर एक पर्टिकुलर डोमेन रेंज की बात करें तब हमारा SSTF बेटर है, क्योंकि जो भी नेक्स्ट आपकी रिक्वेस्ट होगी उसको हम नियरेस्ट रिक्वेस्ट होगी उसको हम लोग पहले सर्विस प्रोवाइड करेंगे। इस केस में आपका स्टार्वेशन पॉसिबल है, मे लीड टू स्टार्वेशन। इसमें लीड टू स्टार्वेशन कि हर बार हमारे पास सिर्फ जो नियर बाय है, नियर बाय रिक्वेस्ट है, बस हम उसी को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं और जो दूर में है उसका टर्न ही ना आए, ठीक है। नेक्स्ट है आपका स्कैन। स्कैन में क्या होता है कि हम अपने हेड को मूव जिस डायरेक्शन में हमारा हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में हम मूव करते हुए जाते हैं अंटिल एंड अनलेस हम जीरो तक नहीं पहुंच जाते हैं, डिस्क के एंड तक। तो डिस्क के एंड तक मूव करना हमारे लिए अननेसेसरी वेस्टेज है, यहां पर अगर हम डिस्क आर्म की बात करें। बट अगर हम रोटेशनल लेटेंसी की बात करें तो हमें डिस्क एंड तक जाना ही पड़ेगा अगर हमें प्लेटर को मूव करना है। तो इस केस में हमारा क्या है जो इसके पॉइंट्स बनेंगे, दैट इज या तो बेस्ट हमारा कब होगा, बेस्ट इफ ऑल द रिक्वेस्ट आर इन ascending or descending order। या आर इन सॉर्टेड ऑर्डर, ये आपका बेस्ट कब होगा जब हमारा ऑर्डर सॉर्टेड होगा। ठीक है, अच्छा स्कैन के केस में हम जीरो तक मूव करते हैं, जीरो के बाद जो नेक्स्ट आपका एंड है उस डायरेक्शन में हम मूव करते हैं, ठीक है। तो इस केस में हमारा स्टार्वेशन हो सकता है, इन दिस केस स्टार्वेशन इज पॉसिबल और नॉट। आंसर करिए, इस केस में स्टार्वेशन हो सकता है, हमारा हेड कहीं बीच में था प्रेजेंटली सारी रिक्वेस्ट सर्व करनी है जिस डायरेक्शन में हेड मूव कर रहा था और जो रिक्वेस्ट पड़ी है वो हमारी पड़ी है इमीडिएटली दूसरे एंड की। मतलब अगर मैं इस
एग्जाम्पल की बात करूं तो इस एग्जाम्पल में ऐसी पॉसिबिलिटी है हमारे पास कि जो हमारी रिक्वेस्ट है 756 के बाद जो क्यू में हमारा अगली रिक्वेस्ट आई दैट इज योर सॉरी दैट इज 757 756 के बाद जो अगली रिक्वेस्ट आई वो हो हमारी 757 तो इस केस में क्या होगा 756 पे रिक्वेस्ट सर्व करने के बाद वो मूव करेगा 0 पर अब 0 के बाद वो मूव करेगा आपका नेक्स्ट डायरेक्शन में तो यहाँ पर पॉसिबिलिटी है हमारे कि जो डिस्क आर्म है वो सॉरी जो रिक्वेस्ट है वो स्टार हो थोड़ी देर के लिए अब यहाँ पर इस बीच में ऐसी भी पॉसिबिलिटी है कि 756 से लेके इधर 0 तक बहुत सारी रिक्वेस्ट हो सपोज 700 रिक्वेस्ट है तो ये 700 रिक्वेस्ट सर्व करने के बाद 756 का नंबर आएगा स्टारवेशन ये कहता है कि एक्सिक्यूशन होगा बट डिलेड एक्सिक्यूशन होगा तो यहाँ पर इस केस में हमारा स्टारवेशन इज पॉसिबल ठीक है तो इस केस में भी आपका मे लीड टू स्टारवेशन नेक्स्ट बस 5 मिनट और लूंगा इसको बाइंड अप कर रहा हूं नेक्स्ट एल्गोरिथम इज सी स्कैन सी स्कैन में क्या होता है हमारा जिस डायरेक्शन में हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में जाइए 0 तक जाइए उसके बाद दूसरे तरफ डिस्क के एंड पे जाना है अगेन यहां पर हमारा बेस्ट कब होगा या इस केस में भी हमारा दिस में आल्सो लीड टू अ स्टारवेशन मे लीड टू स्टारवेशन एंड वन मोर पॉइंट इन दिस केस अगेन बेस्ट कब होगा हमारा जब या तो हमारी सारी रिक्वेस्ट एक पर्टिकुलर डायरेक्शन की हो तब बेस्ट इफ ऑल रिक्वेस्ट आर ऑफ सेम डायरेक्शन की ठीक है नेक्स्ट आपका बचा लुक लुक के केस में लुक के केस में हमारा कहता है कि जिस तरफ डिस्क आर्म मूव कर रहा था उस तरफ जाइए लास्ट रिक्वेस्ट उस एंड की सर्व करिए और उसके बाद डिस्क आर्म के मूवमेंट को रिवर्स कर दीजिए ठीक है तो लुक के केस में बेसिकली हमारा होगा अगेन इस केस में भी हमारा स्टारवेशन की पॉसिबिलिटी है मे लीड टू स्टारवेशन ये आपका बेस्ट होगा बेस्ट ये है आपका लुक ये बेस्ट होगा आपका जब हम एक डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं और एंड तक पहुंचे अगेन सेम डायरेक्शन लास्ट सी लुक में बस 2 पॉइंट सी लुक आपका बेस्ट कब होगा इसमें क्या करते हैं जिस डायरेक्शन में हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में मूव करते हुए गए उस डायरेक्शन की लास्ट रिक्वेस्ट के बाद दूसरे एंड की रिक्वेस्ट पे जाना है अगेन बेस्ट इफ ऑल रिक्वेस्ट आर ऑफ सेम डायरेक्शन एंड दिस में ऑल्सो लीड टू स्टारवेशन अब एक चीज और जो हमने यहाँ पर एनालिसिस किया था इसमें हमने क्या फाइंड किया कि यहाँ पर डिस्क का आर्म का डायरेक्शन भी चेंज करना है तो डिस्क आर्म के डायरेक्शन चेंज की अगर हम बात करें तो जितनी बार डायरेक्शन चेंज होगा दैट इज एन ओवरहेड टू द सिस्टम ठीक है तो डिस्क आर्म का मूवमेंट कितनी बार मिनिमम किस में चेंज हो रहा है स्कैन में और लुक में तो मिनिमम डिस्क आर मिनिमम चेंज ऑफ डिस्क आर मूवमेंट डायरेक्शन
सर स्कैन में लिखना है। एक सेकंड सॉरी, हाँ स्कैन में, स्कैन में है और हमारा लुक में है, यही पॉइंट। मिनिमम चेंज ऑफ डिस्क आर मूवमेंट डायरेक्शन। ठीक है, यहां तक क्लियर है? दैट्स इट। अच्छा, अब बस लास्ट के कुछ क्वेश्चंस का आंसर कर रहा हूं, उसके बाद एंड कर रहा हूं कॉल। इफ अ रिक्वेस्ट इज मेड व्हाइल एसएसटीएफ इज रनिंग, देन न्यू रिक्वेस्ट विल बी सर्विस्ड इन एसएसटीएफ और एट द लास्ट। अगर हमारा एसएसटीएफ चल रहा है और कोई रिक्वेस्ट नहीं आती है जो हेड आर्म के नियर बाई है, तो हम उस रिक्वेस्ट को वहीं पे सर्विस प्रोवाइड करेंगे, लास्ट में उसका वेट नहीं करेंगे। ठीक है, और क्वेश्चन था फीफो ऑर्डर देने का क्या मतलब है, जब लुक स्कैन सी लुक और सी स्कैन में हमें हेड का मूवमेंट देखना है। फीफो ऑर्डर देने का पर्पस ये है कि आपके सिस्टम में रिक्वेस्ट किस ऑर्डर में अराइव हुई है उसके लिए, बस इसका यूज हम सिर्फ और सिर्फ आपका फीफो में करेंगे, बाकी किसी एल्गोरिथम में हमें फीफो ऑर्डर से मतलब नहीं है, हमें बस क्यू से मतलब है। क्यू में आपका वैसे ही क्यू आपका फीफो डेटा स्ट्रक्चर है, तो इसलिए यहाँ पर फीफो ऑर्डर उसको लिखा हुआ है। स्कैन से सी लुक तक हम फर्स्ट टाइम डायरेक्शन क्यों नहीं इंक्लूड कर रहे हैं नंबर ऑफ डायरेक्शन चेंज में, जबकि एफसीएफएस एंड एसएसटीएफ में फर्स्ट टाइम वाला मूवमेंट को भी डायरेक्शन चेंज में इंक्लूड किया है। अच्छा लिसन, स्कैन और सी लुक में हमने डायरेक्शन चेंज इसलिए कंसीडर नहीं किया वहां पर, क्योंकि जब हमारा हेड का मूवमेंट जीरो दिया हुआ था, मूविंग टुवर्ड्स जीरो, उस केस में भी हमारा हेड जीरो की तरफ ही मूव कर रहा है, तो इसलिए वहां पर डायरेक्शन चेंज उसको काउंट नहीं किया। बाकी जैसे फीफो था, फीफो में हमारी रिक्वेस्ट थी प्रेजेंटली 756 पे, जो नई रिक्वेस्ट आई है वो है 811 पे, मतलब हेड जा रहा था लेफ्ट हैंड साइड और हमें मूव करना पड़ा राइट हैंड साइड, तो यहाँ पे डायरेक्शन चेंज था इसलिए हमने उसको डायरेक्शन चेंज काउंट किया है। अच्छा, स्कैन विल बी बेस्ट इन केस ऑफ सॉर्टेड ऑर्डर रिक्वेस्ट। स्कैन एल्गोरिथम मैंने बोला कि सॉर्टेड ऑर्डर अगर हमें दिया हुआ है तो हमारा बेस्ट है। एक सेकंड, स्कैन इसलिए बेस्ट है क्योंकि स्कैन के केस में हम एक डायरेक्शन में मूव करते हुए जाएंगे एंड तक, और उसके बाद फिर दूसरे एंड की रिक्वेस्ट को सर्विस प्रोवाइड करेंगे, तो यहां पर आप इसको सॉल्व करके देखिएगा, ये आपका बेस्ट आएगा इस केस में। कोई एग्जांपल अपने से लेके इसको सॉल्व कर लीजिएगा। सी लुक फिर से दिखा दीजिए। ओके, डायग्राम प्लॉट होगा तो हाँ, सी लुक के केस में जिस डायरेक्शन में हेड मूव कर रहा है उस डायरेक्शन में उस एंड की लास्ट रिक्वेस्ट तक, और उसके बाद डायरेक्शन चेंज करना है दूसरे डायरेक्शन के अपोजिट डायरेक्शन की एंड रिक्वेस्ट तक जाना है, उसको सर्विस प्रोवाइड करने के बाद फिर रिवर्स होना है। ठीक है, लास्ट अदर डिसशेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स आर आउट ऑफ कोर्स लाइक प्रायोरिटी। हाँ, बाकी डिसशेड्यूलिंग एल्गोरिथम्स आपके सिलेबस में नहीं है तो इसलिए उनको डिस्कस नहीं कर रहे। तो दैट्स ऑल विद द डिस्क शेड्यूलिंग एल्गोरिथम। नेक्स्ट कल के लेक्चर में देखेंगे व्हाट इज फाइल्स एंड डायरेक्टरीज, और उसके बाद फाइल एक्सेस करने के तरीके क्या क्या होते हैं, ये सारे पार्ट। चलिए आज के लिए इतना ही, थैंक यू।